गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो वी आर डूइंग ग्रुप डिस्कशन डेली बिटवीन 9 PM एंड 9:45 PM. फॉर दैट पर्पज आई हैव क्रिएटेड ए टेलीग्राम ग्रुप एट टेलीग्राम एंड आई एम सरप्राइज टू सी सम फेक ग्रुप्स आर ऑल्सो क्रिएटेड. सो हाउ टू आइडेंटिफाई द जेन्युइन ग्रुप वेयर दिस डिस्कशन विल बी हेल्ड. You have to first check the spelling of my name, because certain people, they have used the different spelling similar to my name and created the group. The spelling is Anil Agarwal, A-N-I-L-A-G-G-A-R-W-L. So some people have used single G. Some people might have jumbled the letters to spell like this. So Anil Agarwal, YouTube, SBI, group discussion. This is the name of the group. Another way to distinguish between fake and genuine group is, now the genuine group is having 15,000 plus members. So if you come across a group where member is less than 15,000, that means it is a fake group. And if you have already joined such type of groups, leave those groups and come to the genuine group, so that you can do the quality group discussion. Avoid such groups and warn your friends also to be careful. I am very, very surprised why people are doing such things. If they really want to conduct group discussion, they can conduct in their own name. And top of it, some of the groups are posting my videos so that the members feel it is a genuine group, and some of the groups are using my picture also. So you have to be very, very careful. I have given you two hints. One is check the spelling. Second is check the number of members. If members are 15,000 plus, that means it is a genuine group. It is a group that is conducted by me. And once you become member, you will see the post there. Daily discussion will happen between 9 p.m. and 9:45 p.m. And you can message and send an audio clipping during this period. Before and after that, you are not permitted to post any material, just to maintain the sanctity of the group. So God bless you. Today's topic will be effect of ban on Chinese apps on Indian economy. So I am repeating the topic, effect of ban of Chinese apps on Indian economy. So here emphasis is on two things. One is on ban, second is effect on Indian economy. Whether it is useful for the country, and if yes, how? That should be your focus. And what is the role these apps were doing for the economy? Where these were used, what type of apps are banned, and how this is going to help the country, and why these are banned, they can be some focus areas for discussion. So you can prepare well, you can go through certain articles, topics, note down the points and participate during that time. Deliberately, we are keeping the time of discussion as 45 minutes, because now you have to devote a lot of time to your studies for written examinations. So I don't want that you should spend too much of time on group discussion, and that's why we are curtailing the time. In coming days, we may curtail it further, because purpose is that you have a continuous practice of group discussion. Along with that, you are able to focus on the main examination that is essential to get the job. So God bless you all. Spread my message to maximum possible groups so that people are beware of fake groups. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. ग्रुप डिस्कशन का हमने इनिशिएटिव लिया, एक बहुत ही बेहतरीन टेलीग्राम ग्रुप हमने बनाया. पर आज मुझे कुछ लोगों ने बताया कि सर, जब हम सर्च करते हैं तो एक से अधिक ग्रुप आ रहे हैं, और कई लोग गलती से वो मेरा ग्रुप मान के
उनको ज्वाइन कर रहे हैं और बाद में प्रॉपर ग्रुप डिस्कशन नहीं हो पा रही। पर कई ग्रुप ने ये भी चलाकी की है कि वो उसी समय ग्रुप डिस्कशन करा रहे हैं जो टाइम मैंने बताया आपको अपने वीडियोस के अंदर, मेरी वीडियोस भी डाल रहे हैं, मेरी पिक्चर्स भी डाल रहे हैं। तो अब कैंडिडेट क्या करे, कैसे डिस्टिंग्विश करे कि कौन सा ग्रुप टेलीग्राम पे जेन्युइन है और कौन सा फेक है? एक आसान तरीका मैं आपको बता देता हूं। पहला है, आपने स्पेलिंग चेक करनी है। मेरी नाम की स्पेलिंग है अनिल अग्रवाल की, ANIL AGGARWAL। कुछ लोगों ने सिंगल जी डाल के ये ग्रुप बना लिया है, कुछ ने स्पेलिंग को जंबल करके मगर प्रोनाउंस वैसे ही हो ऐसे ग्रुप बना लिया है। और उसके आगे दिया हुआ है SBI ग्रुप डिस्कशन। अब दूसरा तरीका जेन्युइननेस जानने का ये है कि मेंबर कितने हैं ग्रुप के। जो आपका जेन्युइन ग्रुप है उसमें अब 15,000 से अधिक मेंबर हो चुके हैं। तो अगर आप जेन्युइन ग्रुप को देख रहे हैं तो आपको वहां नजर आएंगे 15,000 प्लस मेंबर, और जो फेक ग्रुप्स हैं किसी में 1500, 1600, 1400, 1200 ऐसे मेंबर्स हैं। तो आप आसानी से डिस्टिंक्शन कर पाएंगे कि ये फेक ग्रुप में मैं इंटर कर गया हूँ या मैं जेन्युइन ग्रुप में इंटर कर गया हूँ। तो आपने जेन्युइन ग्रुप की मेंबरशिप लेनी है, और गलती से आपने फेक ग्रुप की मेंबरशिप ले ली है तो वहां से आप निकल जाए, क्योंकि वहां आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। आप सोच रहे हो आप जेन्युइन ग्रुप डिस्कशन कर रहे हो, बट पता नहीं वहां पे कौन व्यक्ति ग्रुप डिस्कशन करा रहा है। अगर किसी को ग्रुप डिस्कशन करानी है, कराए, अपने नाम से कराए, कोई दिक्कत नहीं है। पर इस तरीके से लोगों को गलत फहमी में डाल के ग्रुप्स को बनाना, लोगों का टाइम वेस्ट करना मेरे हिसाब से सही नहीं है। तो मैं तो अपने मेंबर्स को, अपने सब्सक्राइबर्स को सिर्फ वार्न कर सकता हूँ, उनको सलाह दे सकता हूँ कि सही रास्ते पे वो चले। जो आज का हमारा टॉपिक होगा वो ये है कि इफेक्ट ऑफ बैन ऑफ चाइनीज ऐप ऑन इंडियन इकोनॉमी। जो चाइनीज ऐप्स हैं, जो उसको बैन किया गया है, उसका भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या असर है। तो यहाँ पे दोनों हमारे फोकस एरिया है, बैन ऑफ चाइनीज ऐप और अर्थव्यवस्था पर उसका प्रभाव। क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है कि इसमें जब तक आप थोड़ा सा बैकग्राउंड नहीं बनाएंगे तब तक उसके प्रभाव को आप आसानी से डिस्कस नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आप मटेरियल पढ़िए, जो भी गूगल सर्च से आपको मटेरियल मिलता है, पॉइंट्स बना लीजिए टाइम से, और 9 बजे से 9:45 तक आपको ग्रुप के अंदर मैसेज डालने का भी ऑप्शन होगा, और ऑडियो क्लिपिंग भी आप भेज सकेंगे रिकॉर्ड करके। एक्टिवली पार्टिसिपेट करिए, फायदा उठाइए, और जो मेरा ये मैसेज है अधिक से अधिक ग्रुप्स में पहुंचाइए कि ये ना हो कि कुछ लोग रोज बेचारे फेक ग्रुप पे जा रहे हो, डिस्कशन कर रहे हो और उनका टाइम वेस्ट हो रहा हो। जेन्युइन ग्रुप में आइए, अच्छी पार्टिसिपेशन करिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।